विभिन्न जानवरों ने एक ही रात में असाधारण बुद्धिमत्ता प्राप्त कर ली थी। उन्होंने एकजुट होकर मानव जाति के खिलाफ एक संगठन बना लिया। कोई नहीं जानता था कि आखिर क्यों। जेसन और उसके साथी रास्ता पार कर रहे थे, तभी जानवरों के झुंड ने उन्हें रोक लिया। वे इस्पात के हथियारों से भागने से नहीं डर रहे थे। जानवर तेजी से उनका पीछा करने लगे। जितना वे दूर भागे, अचानक एक गैंडा मारा गया। गाड़ी पर हमला हुआ और गैंडा बेहोश नहीं हुआ। उन्होंने सिर झुकाया और नीचे उतर गए, पर ईंधन टैंक टूट चुका था। जानवरों का विशाल झुंड तेजी से करीब आ रहा था। जेसन इस्पात लेकर पश्चिमी द्वार की ओर भागा। वह अपनी साइकिल पर सवार हो गया। पश्चिमी द्वार पर उसने इस्पात जमीन पर पटका। तभी एक आग का ड्रैगन तेजी से गाड़ी के पीछे भागने लगा। जानवरों का झुंड अलग हो गया। वे भागने में सफल हुए, लेकिन